क्या ये पंछी अपने बच्चों को खून पिलाते हैं एक दूसरे के सर पे चोंच मार के? देखने में तो यही लगता है, लेकिन इसका कुछ और ही काम है। ये जो आपको लाल लाल दिखाई दे रहा है, ये कोई खून नहीं है, ये इनका दूध होता है और इसी को पिला के अपने बच्चों को बड़ा करते हैं। अब बात कर लेते हैं आता कहाँ से। तो ये जो भी कुछ खाते हैं इनके पेट में जाके, डाइजेशन में जाके ये रेड क्रैब मिल्क बन जाता है। ये डार्क पिंक कलर का दूध होता है जो इनके पेट में बनता है और वो इसको उल्टी करके अपने बच्चों को पिलाते हैं ताकि उनकी भूख मिट सके। कमेंट करके बताओ इस पंछी का नाम क्या है।